ये सारे यार है मोटरसाइकिल कीता सी 125 ते ए जरे ना ता को दसदा पा के क्या था कितु कीते मोटरसाइकिल पर भौंकता सही शेर दिते दी फड़ा बे अली के दिता सारे यार ना ना अली दी गाल विच जी गाल नहीं करी मत मशहूर थई वीडियो दिता जो फास वे सी अगे मैं मशहूर थी आवाज दे अली दे पीछे पूरे अड्डे ते तू मशहूर ही में अल्लाह दे हुक्म ना लगा देखे वो आदम दिता इतना जनाब मेरी बड़ा मोटो खोल चढ़ाना अड्डे ते अल्लाह तो इज्जत इतनी दिता अल्लाह ताला ना दिते को एरी पावर दिते दिक्कत जनाब मलिक शौकत होंदी कने दा मजदूरी उल्ला को भेजा बेजेरे ना वांजी चा कैसे कहने पता सीमेंट ते कटो कितने ट्राई बोला ओ संदीले ते दिती कैसे मोटरसाइकिल लिता ने लन दिता ने मुंह तो चढ़ के आया हां अच्छा तेरे को कैसे ते भेजा ने एको रीति ने हाथ थाली रेड़ी ते भाई तू 4 गट्टू सीमेंट दे चा भला तै के कीता देखी की हम भी एक कीता कितो चानी सीमेंट दे गट्टू तू याद देखो ओ तू हां ये दुकान तो सीमेंट दे गट्टू चानी बोला तेरे पीऊ दे कितना गट्टू हैं यार शर्मेदा खड़े 3 गट्टू हैं रेड़ी से चाहिए वेंदा तो रेड़ी दे टायर गए फट ए जे टायर फटन ए वाला रेड़ी घीली गए और रेड़ी दा रिम ही टूट गए ये गिर गई है ये गिर गए ओला दी बुहार ही देती थी मलक शौका को डूड रोटी दे खा दे क्या ना और कोनी तो मरा था ना दूध दाल खांदा रही है को एक दूध दाल खावा तो रिम्मा तो मेरा ट्राई पूरे गिन गए हां दिता ब्रेड स्वादन ता इदी हार सब ज्यादा कितने बारी स्प्रे दे टैंके मारे हैं हां स्प्रे चौकी मरे अंदर ने स्प्रे जेड़ी आ गई 80 टैंकी कहनो मारी थी असि 82 लग वंदी है 82 टैंकी दी हार दी मरे इतु झांग तक साइकिल ते वेंदा 200 किलोमीटर आए हां 200 किलोमीटर दे और दे किलोमीटर कर गयो तक ते घर वाले को थो चा के साइकिल ते हिम्मत मारी हकीकत गाड़ मोड़ वेंदा ना रहा हां मोटरसाइकिल ये ठीक है पाया हो तो पटवा लगा काल करवा के दिया नाम को फेंटा लाओ तो वीडियो बना खुद चार्ड पुट्टे तो दवा पे डाउन तो वीडियो तेरे कितनी देर लगती है तू ये तो जहाँ उतना मशीन दाना मैं को लगा जी हाँ अब लग में 11:30 पहुंच गए हे डरा बनाइए तू भी बनगा सारी सख्ती की इलेक्ट्रिशियन हां बेटा हो जे गा फिर हट वही ने बस ए यक्का बिजली का काम खरा मैं कर जान ए विच बाहर कथी दी तू कर आसे बंदा खड़ा काल आगे थे भैया काका फिर पार खड़ा काल तो साउंड खड़ा वहां से परले को तमीज कहानी जिम्मत में गया काल की थी खड़ा बोला था ओके क्यों की थी